हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू क्यूब मास्टर चैनल। और आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि 3x3 क्यूब में टॉर्नेडो और फ्लिप डिज़ाइन कैसे करते हैं। तो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम चलिए शुरू करते हैं। तो हम यहाँ पे एक ही एल्गोरिदम से टॉर्नेडो और फ्लिप डिज़ाइन दोनों डिज़ाइन करेंगे। तो हम जो एल्गोरिदम यूज़ करेंगे यहाँ पे 2 लेटर होगा। जो फर्स्ट लेटर होगा, 2 इंग्लिश लेटर होगा। जो फर्स्ट लेटर होगा वो हमारा जो साइड है वो बताएगा, और जो सेकंड वाला लेटर होगा वो हमारा जो साइड किस दिशा में घूमेगा वो बताएगा। जैसे कि हम अगर बोले कि यू आर, सो ये है आप, और यू मीन्स अप, सो दिस इज अप साइड, और आर मीन्स राइट, सो ये आप राइट में घूमेगा। और यू एल, सो अप मीन्स अप, और एल मीन्स लेफ्ट, सो आप लेफ्ट में घूमेगा। जैसे कि अगर आर यू बोले, सो आर मीन्स राइट और यू मीन्स अप, सो राइट अप में उठेगा। ऐसे भी आर डी, और लेफ्ट का भी एल यू और एल डी। फ्रंट का है एफ आर और एफ एल। ओके, तो चलिए वो एल्गोरिदम अप्लाई करते हैं। डी आर, एल डी मतलब लेफ्ट डाउन, बी आर मतलब बैक राइट, एल डी मतलब लेफ्ट डाउन, बी एल मतलब बैक लेफ्ट, एल डी मतलब लेफ्ट डाउन, यू आर मतलब अप राइट, एफ आर मतलब फ्रंट राइट, एल यू मतलब लेफ्ट अप, एफ एल मतलब फ्रंट लेफ्ट साइड, एल यू मतलब लेफ्ट अप, यू एल मतलब अप लेफ्ट, एल यू मतलब लेफ्ट अप, एंड डी एल मतलब डाउन लेफ्ट साइड। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा टॉर्नेडो डिज़ाइन कंप्लीट हो गया है। तो यहाँ से अब हम फ्लिप डिज़ाइन करेंगे यही एल्गोरिदम यूज़ करके। तो हम जो डिज़ाइन करते हैं ऐसे, तो हम उसका ऑपोजिट वाला जो साइड है उसका एक कॉर्नर पीस को हमारा राइट टॉप में, राइट अप में रखेंगे, और वो एल्गोरिदम फिर से अप्लाई करेंगे। डी आर मतलब डाउन राइट, एल डी लेफ्ट डाउन, बी आर बैक राइट, एल डी मतलब लेफ्ट डाउन, बी एल मतलब बैक लेफ्ट, एल डी मतलब लेफ्ट डाउन, यू आर मतलब अप राइट, एफ आर मतलब फ्रंट राइट, एल यू मतलब लेफ्ट अप, एफ एल मतलब फ्रंट लेफ्ट, और एल यू मतलब लेफ्ट अप, यू एल मतलब अप लेफ्ट, एल यू मतलब लेफ्ट अप, और डी एल मतलब डाउन लेफ्ट। तो अब आप देख सकते हैं हमारा फ्लिप डिज़ाइन भी यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। So bye friends, thanks for watching and see you on my next video.